क्या पोजीशन है उसके लिए? अपने डिस्ट्रिक्ट रेवाड़ी में अभी तक कोई इसका कोरोना का कोई भी केस पॉजिटिव नहीं आया है। इसमें हमारी जो सर्वेलेंस है लगभग 37-38 लोगों की हुई है, जिसमें से 5 लोग तो बिल्कुल जिनके हमने सैंपल भी भेजे थे शुरू में जो चाइना से आए थे, तो वो सिम्टोमेटिक हो गए थे, लोगों को खांसी जुकाम बुखार था और हमने यही सोचा कि शायद ये कहीं कोरोना से पीड़ित ना हो, तो उनको सैंपल लिए थे, सैंपल भेजे, वो सारे नेगेटिव आ गए, वो सभी बिल्कुल ठीक है। उसके बाद भी 5 और जापान से आए हुए थे, हमारी जो कंपनी है बावल में करके थे, उनको हमने जैसे सर्वेलेंस पर लिया तो वो अपने देश वापस चले गए, उनमें से 5 लोग। बाकी अभी भी हमारे पास 27 लोग हैं जो हमारी सर्वेलेंस पे हैं, डेली उनसे हमारी बात होती है, हम उनको देखते हैं। अगर उनको कोई भी सिम्टम आ जाता है हम उनको तो अपने यहाँ लेके उनको हम और उनका सैंपल लेते हैं, उनकी जाँच करते हैं और उनको जो भी उचित कार्रवाई होती है उसके वो करते हैं। इंडोनेशिया के भी आए थे डॉक्टर? हाँ, एक कपल था जो इंडोनेशिया घूम के आया था, तो हमारे कांटेक्ट में है, उससे बात हुई थी, वो बिल्कुल एसिम्टोमेटिक हैं दोनों के दोनों। तो उसकी वाइफ परसों को जो आई थी एक बार, तो हमने कहा भाई आप आ जाओ, आपका सैंपल ले लेते हैं। वो कहने लगी मेरे को जुकाम है। वो बिल्कुल ठीक है, अगर जुकाम है आप आपका सैंपल लेंगे। सैंपल लेने के लिए जैसे वो ड्रेस वगैरह पहननी पड़ती है, वो पहनने लगे, इतनी देर में वो इधर उधर कहीं हो गई और उसका फ़ोन उसने स्विच ऑफ कर लिया। तो उसके बाद हमने उसको ट्रेस आउट कर लिया और उसको पता लगा ऐसा कुछ उसको नहीं है और वो एक सिम्टोमेटिक है, घर में है, बिल्कुल उसको होम क्वारंटाइन करा। डॉक्टर साहब बचाव के लिए क्या क्या? बचाव के लिए सबसे इम्पोर्टेंट इसमें है जी कि अपने जो बार बार हाथ धोने चाहिए साबुन पानी से, और अपने मुंह पे बार बार हाथ नहीं लगाने चाहिए। किसी आदमी से मान लो बात करनी पड़े तो कम से कम 1 मीटर से 1.5 मीटर का दूरी बना करके बात करें, ताकि वो जो ड्रॉपलेट हैं वो किसी मुंह पे ना पड़ें और वो सीधे सर पे से पड़ जाएं और चीज़ें हम उससे बचा सकते हैं।